सब्सक्राइब कीजिए होम्योपैथिक कॉलेज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट होम्योपैथिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर गुलाम शबीर हुसैन। आज मैं आपके लिए बायोकेमिक में एक ऐसी वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें खांसी जो कि सर्दी की वजह से होती है उसके बारे में आपको बताऊंगा। खांसी जो कि मुतअद्दी बीमारियों में से एक बीमारी होती है जो सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा तकलीफदेह होती है। ये खांसी वायरल इन्फेक्शन से भी हो सकती है और इसमें खांसी शिद्दत में होती है, सीने में बलगम होता है और बाज़ का बलगम सीने में इसकी आवाज़ यानी खड़खड़ाहट होती रहती है। बलगम बहुत मुश्किल से निकलती है। ऐसे में जब बलगम मुश्किल निकले, मरीज़ को सांस की तकलीफ़ हो जाए और खांसी बहुत ज़्यादा हो, सर्दी से उसमें तकलीफ़ और ज़्यादा हो जाए, तो उस वक़्त आप बायोप्लास्टिजन 6 नंबर मरीज़ को इस्तेमाल करवा के मरीज़ को फ़ायदा दे सकते हैं। खांसी के साथ साथ मरीज़ को बुखार हो जाता है, उसमें उसके सीने में दर्द आ जाती है और मरीज़ लेटना मुश्किल मरीज़ के लिए हो जाता है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है। तो उस वक़्त आप अपने मरीज़ को बायोप्लास्टिजन नंबर 6 इस्तेमाल करवा के मरीज़ को फ़ायदा दे सकते हैं। बायोप्लास्टिजन 6 में जो मेडिसिन इस्तेमाल हुई है उसके बारे में आपको मैं बताता हूं, जो कि इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा कारआमद होती हैं। तो आइए मैं आपको उन मेडिसिन के बारे में बताऊं जो बायोप्लास्टिजन 6 में इस्तेमाल हुई हैं। इसमें फेरमफास 3x और कालीम्योर 3x, मैग्नीशियम फास 3x और नाइट्रम्योर 3x और नाइट्रम सल्फ 3x। ये मेडिसिन का एक मुरक्कब है जो कि खांसी जो सर्दी की वजह से हो, सीने में जिसमें बलगम भर जाए और वो ना निकल सके यानी निकलना उसका मुश्किल हो, तो उसमें आप बायोप्लास्टिजन नंबर 6 इस्तेमाल करवा सकते हैं। तरीका इस्तेमाल दोस्तों इसका बहुत आसान है, क्योंकि ये दवाई बहुत जायके और मीठी होती है, इसलिए इसकी डोज बच्चे और बड़े आसानी से खा सकते हैं। तो बच्चों में 2 टैबलेट दिन में 4 दफ़ा यानी 2 सुबह, 2 टैबलेट दोपहर को, 2 शाम को और 2 रात को। और इसी तरह बड़े लोगों में 4 टैबलेट सुबह, 4 दोपहर, 4 शाम और 4 रात को। क्योंकि ये दवाई च्यूएबल होती है, बहुत ही मज़े और जायके की होती है, इसलिए इसको आसानी खाया जा सकता है। बच्चे इसको बड़े शौक़ से खाते हैं, इसलिए इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं आते। जनाब, ये मेरी वीडियो आपको अगर अच्छी लगे तो दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वस्सलाम।